हेल्थ टिप्स में आज हम जानेंगे बच्चों में खांसी और जुकाम के लक्षणों और बचाव के बारे में। आजकल बच्चों में जो बरसात का सीज़न चल रहा है उसमें सबसे ज़्यादा जो बीमारी हो रही है वो खांसी जुकाम होती है। खांसी जुकाम बच्चों में मौसम के बदलाव से भी होती है और घर वालों के जो 1 साल से छोटे बच्चे हैं उनके बार बार मुंह लगाने से भी होती है, क्योंकि ये ड्रॉपलेट इन्फेक्शन होता है, मुंह लगाने से फैलता है। और ये खांसी जुकाम है, ये थोड़े दिन बाद में अगर इलाज ना लिया जाए तो ये निमोनिया में बदल सकता है। इसलिए जैसे ही खांसी जुकाम होए बच्चे को तुरंत हॉस्पिटल दिखाया जाए। अभी जो बचाव के साधन है कि एक तो कोई भी परिवार का छोटा बच्चा बड़ा आदमी बच्चे के मुंह न लगाए, दूसरा एसी कूलर के सामने बच्चे को सीधा ना सुलाएं, एसी का टेम्परेचर 25 डिग्री से 27 डिग्री रखें, और अगर टेम्परेचर एसी का कम रखते हैं तो बच्चे को ढक के रखें। दूसरा, बच्चे को गंदे पानी में गीली मिट्टी में न खेलने दें, और जैसे ही खांसी जुकाम हो जाए तुरंत चिकित्सक से सलाह लें। 3 महीने से छोटे बच्चे को अगर खांसी जुकाम होता है तो उसकी तबीयत ज़्यादा सीरियस हो सकती है, तो उसको तुरंत इधर उधर से दवाई दिलवाने के बजाय शिशु रोग विशेषज्ञ से सलाह लें।